दोस्तों देखिए हम मच्छी बना रहे हैं, फ्राई कर रहे हैं। लाइक कमेंट करना भूलो मत दोस्तों। देखिए मच्छी पलट रहे हैं हम। खाना है तो आ जाइए भाई लोग। दोस्तों खाना है तो आ जाइए कर्नाटक। अरे यार तू लोग का आवाज़ जितनी मुर्गी ना उन्हें मसाला लग जाए। जिन्हें मछली ना खियाई वो ना भाड़ा दे गई एक तेरी। ये देखो ये लड़का दिन भर सोता है। देखो दोस्तों लाइक कमेंट करना। मच्छी फ्राई कर रहे हैं देखिए। मछली है मछली। हाँ खाना है तो आइए कर्नाटक में, आप लोग को खिलाएंगे हम। मच्छी फ्राई हो रहा है दोस्तों। आप लोग को खाना हो तो आ जाइए। जी 2 केजी मच्छी था।
धोने में कम होता है ना। मछली जल की रानी है, नदी में हमने पाए हैं।